when we are going to develop a new digital resource or we are using somebody else's resource, we need to be careful whether it is under any kind of copyright restriction or not. So to understand that, we are going to discuss this topic, OER, which is Open Educational Resources and Licenses. Also in this session, we will be suggesting you an activity, which is a 2-hour Open Educational Resource course, OER course, which you all will be completing within this training period, and you will be submitting us the certificate of that course. We will be sharing everything with you. Don't worry about it. So first of all, we will just take a little orientation on what OER is. I'll share my screen for the same. Open Educational Resources and Licensing. This is the topic, and I hope you can see my screen. Now you can see this slide carefully. We will come to the first slide later on. Now we'll understand. Have you any time heard the term copyright? You can say. Yes, we have. Yes, we have heard this term many times. Okay, fine. So we are almost everybody is aware of this term copyright. What does this copyright mean? We have to understand that. Copyright means that the owner of the resource or owner of the idea or owner of any kind of intellectual work has the right intellectual property right over it. The owner has the legal right, intellectual property right on the any literary or artistic work which he or she has created. So basically, copyright is the right which will decide whether anybody can copy that material or not. It also describes the right that creators have over their own work. We are never aware of it. Say, for example, you've created a lesson plan and you have shared it with other teachers. But that is your idea, that is your thought, and you have shared your thought with others. And they are copying it, using it with their name. That means that you have not kept your work under copyright. Copyright, basically what it does is it restricts the use of your work. Say, for example, even the songs and the movies are not available to us without copyright. Can you buy a pirated CD easily? Is it legal to buy a pirated CD of a movie or a DVD? No. No, yeah. Ma'am, it's illegal. Right. So from there, we can easily understand that it is illegal to use somebody else's work. But what if somebody has not even, you know, taken any kind of legal right over it? Then what will happen to it? We don't want to get into some kind of legal process. How to secure that my work is safe, even if everybody is using it, can be kept safe. So we will discuss a different perspective to it, and we will understand what are the resources, what are the works which you can use, created by others, which you can use for educational purposes, so that you are not in any legal foundation that you are using somebody else's work. So first of all, we will understand this intellectual property right, what it includes. Intellectual property right ke andar jitne kaam aate hain, wo hai novel. Agar aapne koi kavita likhi hai, koi novel likha hai, koi play likha hai, koi music piece create kiya hai, koi drawing, painting, even aapne ek achhi photograph click ki hai, wo bhi aap IPR ke under restrict kara sakte hain. Now, कैसे हम यूज कर सकते हैं कॉपीराइटेड वर्क्स को? मान लीजिए हमें यूज करना है, तो उसके लिए या तो हमें उसका लाइसेंस खरीदना पड़ता है या फिर उसकी परमिशन लेनी पड़ती है. अब एज अ टीचर
हम सब ने कोई ना कोई टूल यूज किया होगा रिसर्च का, डेटा कलेक्शन टूल जो हम लोग यूज करते हैं रिसर्च के लिए, उन टूल्स में से बहुत सारे होंगे तो हमने कॉपीज को प्रतियों को खरीदा होगा, कुछ की परमिशन हम डायरेक्टली ले लेते हैं जिसने उसको बनाया है। सो ये दो तरीके हैं फेयर यूज करने के किसी भी कॉपीराइटेड वर्क को। सो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर आप किसी का रिसर्च टूल यूज कर रहे हो दैट इज ऑल्सो अ वर्क ऑफ कॉपीराइट, एंड इफ यू क्रिएट अ स्टैंडर्डाइज टूल देन ऑल्सो यू कैन रिजर्व इट अंडर कॉपीराइट, बट यू कैन गिव परमिशंस टू अदर्स फॉर यूजिंग इट और दे कैन बाय द कॉपी ऑफ दैट पर्टिकुलर वर्क। नाउ दिस वॉज समथिंग अबाउट कॉपीराइट। नाउ देर इज अ टर्म यू मस्ट हैव हर्ड, पब्लिक डोमेन। हैव यू हर्ड ऑफ दिस टर्म पब्लिक डोमेन? Yes, ma'am. Now, public domain means, very simply, if we define the word by its term, that the content, the resources, the creative works which are not protected by IPR, which are not under Copyrighted Act, are covered under public domain. No individual, कोई भी individual इसका जो कॉपीराइट है वो नहीं रखता है। रादर क्या होता है कि ये वाला जो सारा काम है वो पब्लिक के द्वारा ओन किया जाता है, पर ये हमेशा ध्यान रखिए कि उसके ऊपर पब्लिक डोमेन लिखा हो, जब उसका रिसोर्स का कॉपीराइट का नीचे इंफॉर्मेशन पढ़े तो उस पर पब्लिक डोमेन लिखा हो। अगर नहीं लिखा है तो वो जिस वेबसाइट पे है, जो भी उस वेबसाइट के लीगल इम्प्लीकेशंस हैं कॉपीराइट है, वही अप्लाई उस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट पे होंगे। नाउ पब्लिक डोमेन में कौन से काम आते हैं? एक तो वो काम आते हैं जिनका कॉपीराइट ऑलरेडी एक्सपायर हो चुका है, मतलब जैसे एक गाना बनता है या कोई क्रिएटिव पीस है, 25 साल लगभग के बाद उसका कॉपीराइट एक्सपायर हो जाता है, दैट मींस वो गाना पब्लिक डोमेन में है, अब आप उसको फुल फ्लेज आराम से यूज कर सकते हैं, या फिर ओनर ने डेलिबरेटली जानकर सोच समझ के उसको पब्लिक डोमेन में रखा। सो इनमें से कोई भी कंडीशन हो सकती है जिसके थ्रू एक आपका कोई भी कॉन्टेंट जो है वो कॉपीराइट में रहेगा। जब हम पब्लिक डोमेन का कोई भी कंटेंट यूज करते हैं तो हमें किसी तरह की परमिशन की जरूरत नहीं होती, किसी तरह का क्रेडिट ऑथर को देने की जरूरत नहीं होती है, हम सिंपली उसको यूज कर सकते हैं। पर एज अ टीचर इट इज ऑलवेज गुड टू साइट द रिसोर्स। साइटेशन हम लोग अपने पेपर में डालते हैं, रिपोर्ट में डालते हैं कि हमने वो बात कहाँ से ली, तो उसी तरह अगर हम कोई कंटेंट यूज कर रहे हैं तो उसका साइटेशन जरूर अपने रिसोर्स में डाल दें। ये हो गया। अब हमने दो चीजों के बारे में जानकारी ली, एक है पब्लिक डोमेन और एक है कॉपीराइट। ये दोनों एक्सट्रीम साइड्स हैं किसी भी कंटेंट की फ्री होने की। एक कंप्लीटली मना करता है कि मेरा कंटेंट यूज हो, और ऑन दी अदर हैंड जो दूसरी साइड है वो पूरी तरह से पब्लिक की प्रॉपर्टी के रूप में देखी जाती है। तीसरी चीज आती है लाइसेंसेस। लाइसेंस जो है वो थोड़ा सा इसका मिडवे हो सकता है। लाइसेंस बेसिकली क्या है कि एक तरह की परमिशन है जो कॉपीराइट होल्डर अपने कंटेंट के लिए देता है, कि मान लीजिए आपने कंटेंट बनाया, आप कहते हैं कि ठीक है मैं इसको बेचना नहीं चाहता लेकिन आप लोग इसे एजुकेशनल पर्पस के लिए फ्रीली यूज कर सकते हैं, इस तरह की वो अपनी टर्म्स एंड कंडीशंस आपको लगा सकता है। कॉपीराइट इसके अंदर भी है। प्लीज म्यूट योरसेल्फ। कॉपीराइट इसके अंदर भी है क्रिएटर के पास, पर क्रिएटर ने ये डिसाइड किया है कि ये काम जो है दूसरा पर्सन परमिशन के साथ यूज कर सकता है। अब इसके अंदर क्या है, कभी कभी तो हमें परचेज करने पड़ते हैं उसके राइट्स, पर कभी कभी फ्रीली क्रिएटर के द्वारा दिए जाते हैं। एंड द मोस्ट सिंपल प्लेटफॉर्म फॉर गिविंग कॉपीराइट लाइसेंस इज क्रिएटिव कॉमन्स। क्रिएटिव कॉमन्स गिव्स द फ्री लाइसेंसेस फॉर द एनी क्रिएशंस यू आर गोइंग टू क्रिएट एज एन एजुकेशनल रिसोर्स। व्हाट इज क्रिएटिव कॉमन्स? क्रिएटिव कॉमन लाइसेंस बेसिकली जो है वो कॉपीराइट ओनर अपने काम के ऊपर लगाता है, जिसके अंदर चार मेन कॉम्पोनेंट्स है। उसके चार मेन कॉम्पोनेंट है बाय, आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं, बाय NC NDSA, ये आप देख सकते हैं। ये बाय मीन्स एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड,
दैट मीन्स कि कोई भी आपका रिसोर्स, आपने मान लीजिए एक वीडियो बनाई किसी टॉपिक पे, आपका रिसोर्स कोई भी यूज कर सकता है आपकी वीडियो. ओनली थिंग इज कि जो भी यूज कर रहा है उसे लिखना होगा कि ये रिसोर्स, से फॉर एग्जाम्पल हमारे साथ पार्टिसिपेंट जुड़े हैं अभिषेक रंजन, तो ये रिसोर्स अभिषेक रंजन जी ने बनाया है, हमें ये एट्रीब्यूशन बस देना है, इतनी सी कंडीशन है और हम उस रिसोर्स को यूज कर सकते हैं. एनसी, अगर उसने बोला कि नहीं बाय एनसी, तो इसका ये मतलब है कि हमें उनको एट्रीब्यूशन देना है, मतलब उनको क्रेडिट देना है कि उन्होंने ये काम किया, पर हम उनके इस काम को यूज तो कर सकते हैं पर इससे हम बेनिफिट नहीं कमा सकते, मतलब कमर्शियली कोई पैसा नहीं कमा सकते अगर किसी रिसोर्स के साथ एनसी लिखा हुआ है तो. एनडी, एनडी मीन्स नो डेरिवेटिव, दैट मीन्स कि अगर आपने कोई कंटेंट किसी का लिया, आप उसे यूज कर सकते हैं लेकिन आप उसमें कोई बदलाव नहीं कर सकते. जैसे आपको लगा कि इसका ये उदाहरण सही नहीं है, आप उसे बदलना चाहते हैं, तो दैट इज नॉट अलाउड अगर उस रिसोर्स के साथ एनडी लिखा हुआ है तो. इसी तरह चौथा है एस ए, शेयर अलाइक. इसका मतलब ये है कि अगर आपने किसी और का रिसोर्स यूज किया, उसमें कोई बदलाव किया, तो आपको उस बदलाव के साथ उसको वापस शेयर करना पड़ेगा पब्लिक को, जिससे कि नया रिसोर्स भी पब्लिक तक पहुंचे. तो ये जो है बेसिकली सिमिलर वर्क में होता है, और जहां पे चेंज करना अलाउड है उसी वाले रिसोर्स के साथ आप ऐसा कर सकते हैं. अब अगर आप देखें किसी ने बोल दिया एनडी और एसए, एनडी था कि जो चेंज नहीं कर सकते. मान लीजिए आपने एक वीडियो बनाई और आपने सोचा उसके अंदर एक एग्जांपल या म्यूजिक चेंज करना है, बट परमिशन नहीं है, तो आपको एसए की जरूरत ही नहीं है क्योंकि आप चेंज नहीं कर रहे हैं, तो फिर आपको उसको शेयर अलाइक करने की जरूरत नहीं पड़ेगी. नेक्स्ट है क्रिएटिव को. अब इन चार को जोड़ के, ये चार जो है, इन चार को जोड़ के छह लाइसेंस हमारे बनते हैं, जिसमें से पहला लाइसेंस है सीसी बाय. जैसा मैंने कहा था कि एट्रीब्यूशन देना होगा, क्रेडिट देना होगा. अगर किसी उस पे रिसोर्स के ऊपर वीडियो के पास या वीडियो के या इमेज के साथ इस तरह का कुछ लगा हुआ है सीसी बाय, गोल सर्कल में दो दो सीसी लिखे हुए और एक पर्सन की फोटो, दैट मींस एट्रीब्यूशन. अगर ये लिखा है तो ये लाइसेंस एक है जो अलाउ करता है कि आप उसको यूज कर सकते हैं, डिस्ट्रीब्यूट भी कर सकते हैं, अडेप्ट मतलब अपनी नीड के हिसाब से उसमें बदलाव भी कर सकते हैं, और आप उससे पैसा भी कमा सकते हैं. यहाँ पे आपके पास ये लिबर्टी भी है. अगर आपके पास कोई रिसोर्स आया और आपने उसके अंदर ये लाइसेंस देखा, तो आप उसको यूज कर सकते हैं. से फॉर एग्जाम्पल आपने एक वीडियो बनाई, वीडियो के अंदर आपको कुछ इमेजेस चाहिए जो ऑनलाइन अवेलेबल है, अगर उसके अंदर ये लाइसेंस है तो आप बेझिझक यूज कर सकते हैं. केवल आपको उसको क्रेडिट देना है कि ये रिसोर्स मैंने यहां से लिया, इन्होंने बनाया था, दैट्स इट. ये है क्रिएटिव कॉमन्स एंड दिस इज द मोस्ट ओपन रिसोर्स ऑफ क्रिएटिव कॉमन्स. नेक्स्ट है सीसी बाय एसए. सीसी बाय एसए मींस आप, ये रिसोर्स है, किसी ने बनाया, मान लीजिए मैंने एक वीडियो बनाया या मैंने ये पीपीटी ली, ये हमारे सीआईटी में किसी फैकल्टी ने बनाई है, मैंने इसको यूज किया, आप लोगों के साथ शेयर भी किया, अपने हिसाब से इसके अंदर कुछ चेंजेस भी किए, और मैंने इसको प्रॉफिट भी इसके से कमाया, इसको बेच भी दिया, आई एम अलाउड टू डू दैट. पर ओनली थिंग इज That adaptations, जो भी changes मैंने किए हैं वो सेम लाइसेंस के अंडर मुझे दोबारा शेयर करने पड़ेंगे. तो आपके पास क्या हुआ, टीचर्स के पास क्या था, एक रिसोर्स पहले था, अब मेरे चेंजेस के बाद उनके पास दूसरा रिसोर्स भी आएगा. सो दिस इज कॉल्ड सीसी बाय एसए. थर्ड है सीसी बाय एनसी. अब यहाँ पे आती है, एक्सक्यूज मी मैम, हाँ जी, ये सीसी बाय एसए को फिर से एक बार रिपीट कर दीजिए मैम, थोड़ा समझ नहीं पाया ठीक से. ठीक है, अभी मैं ले रही हूँ, पर इसके बाद हम लास्ट में एक बार क्वेश्चंस लेंगे, सो दैट बीच में इंटरप्ट नहीं होगा, पर मैं आपका ये क्वेश्चन ले लेती हूँ. सो सीसी और बाय तो हमें समझ में आ गया था कि सीसी का मतलब क्रिएटिव कॉमन, बाय मतलब हमें क्रेडिट देना, एट्रीब्यूशन देना है. यहाँ पे आप पढ़ भी सकते हैं, मस्ट क्रेडिट मस्ट बी गिवन टू द क्रिएटर. ऐसे मीन्स आप इसके अंदर क्या क्या कर रहे हैं इस लाइसेंस में,
This license allow reusers to distribute, remix, adapt, and build upon the material in any medium or format. मतलब आप इसको पूरा चेंज कर सकते हैं रिसोर्स को. ओनली कंडीशन इज आपको एट्रीब्यूशन देना है. उसके बाद इसमें लिखा है द लाइसेंस अलाउ फॉर कमर्शियल यूज. इसका मतलब आप उस कार्य को, उस जो भी प्रोजेक्ट है या प्रोडक्ट है, उसको आप कमर्शियली भी यूज कर सकते हैं. मान लीजिए आपने एक ई कॉन्टेंट बनाया, उसको आपने पेड उस पर बेच दिया, वो भी आप कर सकते हैं. द ओनली रिक्वायरमेंट हियर इज दैट जो नया आपने कंटेंट बनाया है उसको आपको सेम लाइसेंस के अंडर, सिमिलर लाइसेंस के अंडर आपको शेयर करना पड़ेगा. सो दैट जो नेक्स्ट कोई यूज करेगा उसको भी अगर चेंज करना हो तो वो कर सके. प्लस अगर उसने कोई चेंज किया है तो वो लोगों तक पहुंच सके कि एक एडिटेड कमेंट कंटेंट जो और अच्छा हो गया है, या उसमें मान लीजिए एक कंटेंट इंग्लिश में था, आपने उसे हिंदी में बनाया सेम वीडियो को, तो आपका वो कंटेंट हिंदी वालों तक पहुंचे, इसके लिए इसको दोबारा शेयर करना जरूरी है. मैम प्लीज एलाबोरेट द टर्म अंडर आइडेंटिकल टर्म्स. व्हाट डू यू मीन बाय आइडेंटिकल टर्म? आइडेंटिकल टर्म्स आई एम चेंजिंग एंड अडॉप्टिंग एंड ऑल अदर थिंग्स, बट मस्ट बी शेयर्ड अंडर आइडेंटिकल टर्म्स. इफ यू एलाबोरेट दिस आइडेंटिकल टर्म इज द सेम अंडर व्हिच इट इज ऑलरेडी रिलीज्ड. इट शुड गिव यू द लिबर्टी ऑफ मेकिंग चेंजेस एंड मेकिंग पीपल मेक प्रॉफिट आउट ऑफ इट. The same license basically it is saying that it should allow, when we are going to release it again, it should allow for remix, adapt, distribute and build upon the new material. And also it should allow for commercial use. Basically it is not getting closed anywhere. The use of the resource is not getting closed anywhere. So it should be released under similar or even more open license so that it is allowed for the other person to make changes to the resource. Now next is CC by NC. Here the restriction will start. Till now we did not have any restriction, only conditions. Now here is a restriction that this license allows users to distribute. You can use, distribute, remix, adapt. That means you can make changes and create a totally new material, new content. You are allowed to do that. You have to give attribution. Credit must be given to the creator. And the next is you cannot make profit out of it. अभी तक आपको profit से भी मना नहीं किया था, but now it is saying only non-commercial use. That means no commercial use you can do. You cannot make profit out of it. If any image, any video is having this license CC by NC, that means you cannot make profit out of it. You cannot sell any resource which is under this license. The next is further, it has a restriction, NC, same, and SA. Now you will see the previous two licenses which we discussed are coming here. This is allowing the person to change the resource, use it, redistribute it, but not use for commercial purposes. And also, if you are making any changes, then it should be modified and released under similar license so that the other user can also make changes if they want to modify it according to the need of their children, they can make it. So it is the combination of previous both licenses. Next is CC by ND. This is another restricted license which says CC, we all know, by means attribution, we are going to give the credit. ND means no derivative. So this license allows reusers to copy and distribute the material. Copy and distribute the material in any medium or format, but in unadapted form. That means, but no changes can be made to the resource. So for example, I have created this PPT and I'm sharing with you. So you can use it. You have to give me credit. You always, every time you are using, you have to write this PPT is created by this person. But you cannot make changes to this PPT. That is this license. It is giving a lot of restriction that you cannot
adapt the work. Now, this is the most restricted license, which says you have to give credit by. Then this license also allows for users to copy, distribute the material in any form, but for non-commercial purpose, and no change in the resource is possible. So here it means that if I have created a video, you can use it, you can share it with others also, but you cannot make any changes to it, and also you cannot use it for commercial purposes. All the terms are here. CC, BY means credit, NC means no commercial use, ND means no change. So when these four are given, that means you cannot do all these activities with this particular resource. Now, when we started with CC BY, that was the most open resource where only we had to give credit, and CC BY, NC BY, ND is the most restricted one. This is the most restricted license where we are not allowing for making changes to the resource and making profit from it. Otherwise, you can use it and reuse it. Now there is a new license which is released by CC Creative Commons, that is public domain. We have heard the term public domain just a few slides back. So that is CC0. CC0 is a public domain license which allows creators to give up their rights. यहाँ पे क्रिएटर के पास कोई अधिकार नहीं है, वो सारा का सारा काम पब्लिक को दे रहा है कि ये काम है, आपको जैसे यूज करना है आपको करो, रिमिक्स करना है करो, अडेप्ट करना है करो, चेंज करना है करो, कोई कंडीशन नहीं है ना आपको मेरे को क्रेडिट देना है, ना ही आपको कमर्शियल यूज की मनाही है, ना ही आपको कोई उसमें चेंज करने की मनाही है. सो दिस इज लाइक अ पब्लिक डोमेन थिंग. पर जैसा मैंने पब्लिक डोमेन में बोला था, वैसा यहाँ भी बोलूंगी कि एज अ टीचर ऑलवेज साइट, जहां से आप ले रहे हो क्रेडिट हमेशा दे दो. इट विल हेल्प अस लर्न हाउ टू गिव क्रेडिट ऑन द रिसोर्सेज. तो अगर एक हैबिट बनेगी तो कभी कभी हम किसी भी लाइसेंस की प्रॉब्लम में साइबर उसमें नहीं फंसेंगे. सो दैट इज ऑलवेज बेटर टू गिव क्रेडिट टू द पर्सन हु हैव क्रिएटेड दिस पर्टिकुलर थिंग. नाउ हियर what I have explained you is visible in one chart. This is public domain CC0. Here you can copy and publish. Attribution required? No, you don't need to give attribution. Commercial use is also required. Adaptation is also required. License change is also required. Under the same conditions, if you remember, you asked a question, Saurabh ji. So here change license is allowed. In CC BY SA, if you say change license is not allowed, under the same conditions he has to release the product. CC BY, wherever SA is there, share alike, that means you cannot change the license. But in others, you can change the license. So this is what I explained you for individual license is available as an infographic. This is called infographic. You are going to create infographic in your coming sessions tomorrow. So here you can see a lot of information is there, but in a very, you know, understandable mode. Till now we were reading text. Now we are seeing an infographic and it is clearly indicating what I have explained to you. Right? Now, you can ask that ye kahan se milega, image kahan se milega jo Creative Commons ho, hum use kar le, hum copyright mein na phase. To uske liye bahut sare platforms hai. Flickr pe milta hai. Sound nahi aa raha hai ma'am. हाँ? आपका साउंड आ ही नहीं रहा है. साउंड नहीं आ रहा है क्या? साउंड आ रहा है, आवाज आ रही है, आवाज आ रही है. सर को प्रॉब्लम होगा है, बाकी लोगों को साउंड मिल रहा है, सर का नेटवर्क ठीक नहीं. हाँ हाँ सर, आप अपना एक बार नेटवर्क चेक कर लीजिए या ऑडियो कम तो नहीं है वो देख लीजिए. तो ये सारे प्लेटफॉर्म्स हैं जिसके ऊपर, जैसे गूगल पे भी आप सर्च करेंगे तो आपके पास ऑप्शन है कि आप क्रिएटिव कॉमन्स का या पब्लिक डोमेन का कंटेंट सर्च कर सकते हैं. यूट्यूब पे भी आपके पास ऑप्शन होता है, जब आप सर्च करते हैं तो आप उसके अंदर फिल्टर लगा सकते हैं. इसी तरह बाकी ये वीमियो जो है, ये भी एक वीडियो की लाइब्रेरी है जिसके अंदर आप देख सकते हैं. ये सारे प्लेटफॉर्म्स पे आप क्रिएटिव कॉमन्स का कॉन्टेंट यूज कर सकते हैं. नाउ अब हमें ये जानना है कि कैन वी अप्लाई सीसी. Yes, if you have created the content completely, you can
अप्लाई सीसी. सिंपली आप अपना पसंदीदा लाइसेंस यूज करिए और अपने कंटेंट पे उसको अप्लाई कर दीजिए. उसके लिए आप सिंपली क्रिएटिव कॉमन्स की वेबसाइट पे भी जा सकते हैं, आपको वहां पे भी थोड़ी सी गाइडेंस मिल जाएगी. मैं आपको एक ये वहां पे व्हेन यू गो एंड सिलेक्ट द व्हाट यू वांट टू डू विद दिस वर्क, यू गिव द कंडीशन, इट विल क्रिएट अ लाइसेंस फॉर यू. आई विल जस्ट गिव अ डेमो फॉर दिस. मैंने गूगल पे डाला है क्रिएटिव कॉमन्स. यहाँ पे पहली चीज आई creativecommons.org. यहाँ पे आप देख रहे हो शेयर योर वर्क. आई एम सेइंग शेयर योर वर्क. सो वंस आई शेयर माय वर्क इट इज आस्किंग मी फॉर द लाइसेंस. चूज योर लाइसेंस. सो वंस आई वांट टू चूज माय लाइसेंस, इफ आई सी हियर गेट स्टार्टेड, नाउ इट विल आस्क यू दीज आर द फीचर्स. दिस इज आस्किंग यू अलाउ अडेप्टेशंस ऑफ योर वर्क टू बी शेयर्ड. Do you want your work to be adapted? Yes or no? Or yes, as long as others like. Now you can see, when I say yes, the license is CC BY. When I say no, the license is CC BY ND. When I say yes, as long as others share, CC BY SA. So this is how you can change the license and you can plan your license. Allow commercial uses of work, yes. No. So it is CC by ND, NC by ND. So this way you can also create your own license through creativecommons.org. So this is also one way of creating licenses which you want to put it for your own work. Now, हमने क्रिएटिव कॉमन्स की बात की, हमने बात करनी थी OER की, ओपन एजुकेशनल रिसोर्सेज की, वो तो हमने बात ही नहीं की अभी तक. So, ये OER है क्या? Open Educational Resources है क्या? Open Educational Resources are teaching or learning materials in any medium, even digital or otherwise, but mostly digital, that reside in public domain. वो public domain में है या फिर under Creative Commons के किसी license के तहत release किए गए हैं, वो सारे जो हैं हमारे ओपन एजुकेशनल रिसोर्सेज के तहत काउंट होते हैं. जैसे दीक्षा है, आप जानना चाहेंगे कि दीक्षा पे इतना कंटेंट है वो किस किस लाइसेंस के अंडर आता है. तो दीक्षा का जो कंटेंट है, जो एनसीईआरटी की किताबें दीक्षा पे हैं, वो तो आपकी आती हैं सीसी बाय एनसीईआरटी कि आप उसमें चेंज नहीं कर सकते क्योंकि वो किताबें हैं, वो एक्सपर्ट ने फिक्स की हैं और उनको आप कमर्शियली भी यूज नहीं कर सकते. पर जो हमारा कॉन्टेंट है दीक्षा पे, जो ई रिसोर्सेज हैं, उसका लाइसेंस हमारा सीसी बाय एनसीएसए है, जिसके अंदर आप कमर्शियली यूज नहीं कर सकते पर आप शेयर अलाइक कर सकते हो. दैट मींस आप उस कंटेंट के अंदर चेंज कर सकते हो और आप उसको दोबारा शेयर भी कर सकते हो. सो दिस इज व्हाट हाउ वी आर चेंजिंग द लाइसेंसेज फॉर डिफरेंट काइंड ऑफ रिसोर्सेज विच वी हैव, दैट इज कॉल्ड OER. Now, अब हमारे पास OER के लिए भी बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जहां से हमें ओपन एजुकेशनल रिसोर्सेज मिलते हैं. जर्नल, रिपोजिटरीज, इमेजेस, हर तरह के रिसोर्सेज अवेलेबल है. गूगल पे भी अगर आप सर्च करेंगे तो आपको ओपन सोर्स इमेजेस मिल जाएंगे. सो बेसिकली हमें यही समझना है और यही करना है कि जब अब हम कंटेंट बनाएंगे आने वाले दिनों में, तो आप लोग कोई इमेज अगर गूगल से ढूंढे तो वो ओपन सोर्स हो. अब गूगल से कैसे ओपन सोर्स इमेज आप ढूंढेंगे उसका प्रोसेस भी मैं आपको थोड़ा सा बता देती हूँ, या यूट्यूब से, तो बेसिक आपको समझ में आ जाएगा. यहाँ पे गूगल पे मैंने आया, से फॉर एग्जांपल आई एम सेइंग okay, images of phone. Phone I'm writing. I want images of phone. I'm going on images. Now here you can see tools. Click on the tools and here you have different option appear. Here is the usage right. You can click on the usage right. Now you can see Creative Commons license or commercial and other license. You can select the license accordingly and you will see that the search results have changed according to the license.
Now the license is also visible here, right? So this way you can select the license and then you can search for the resources. Similarly, in the YouTube also, you can apply the filter and search for more content, which is open source and free to all of you to use. Fine. So this is what I wanted to share with you about the Creative Commons and open educational resources. This is a brief information about licenses also. We will be sharing a link with you, which will be having an OER course you have to do for 2 hours, and you will have detailed information about this OER, understanding of this OER. For completing that course, you need to achieve 80% marks. Without 80%, not possible. Don't slip the slides, because every slide is important. You won't be able to achieve 80% marks if you don't read the course completely. If you do it fully also, it will take only 2 hours. So within this week, you have to complete that course. We will be posting the link in the WhatsApp group and in the Zoom chat also. But please keep doing that particular course, because you will have to submit the certificate once we create a assignment form for you. One more announcement, a attendance sheet has been shared in the in the Zoom chat. Please mark your attendance parallelly with the session. Yes, now we can take questions for 2-3 minutes and then we will move on to the next part of this session. Muhammad Ali Sandhi, please boliye. Muhammad Ali, aapne kuch question pucha, boliye. What if already completed that course? Okay, no problem. If you have already completed, there is no need to complete again. You can share the same certificate with us. Saurabh Mandal, aapne bhi kiya hoga shayad. Ma'am, I was just asking that identical terms, the term identical means that if it is CC BY, then I have to use for CC BY also, or I have to use for particular purpose. For example, if I am using it for child studies, then the same material has to be used for another perspective of child studies and others. No. It is not about that. It is about one particular content you have taken from somewhere. You have made certain changes. If it is under SA, any SA license, then okay, ma'am, if you are making changes to it, you have to follow the same license. Okay, ma'am. If it was SA, I have to remain it in the SA format. Otherwise, if it is CC BY, then you can change the license. You have the option to change. But in case of whenever, in there are two licenses with SA, if you are following that license, then you have to, if you are making any changes in that particular resource, you have to share it under the same license. Okay, ma'am. Okay, ma'am. Thank you. Yes. I usually search images or clip art like this for my e-magazine content. Very good, sir. It is a good practice to use OER content, so that in the coming times when cyber laws are strict, then we will not be in under any problem. And it is always good to give citation or credit to that person. So now I was saying that there is attendance sheet post Google form posted in the chat box. You can please mark your attendance. I am posting it again. Now we are moving towards the next session. In this same session, we had 2 parts. So the next session is on accessible digital resources. In the morning, Professor Indu Kumar mentioned about this session that we will be having about accessibility. So for this session, we have with us Dr. Bharti. She, ma'am, are you there? Ma'am, one question, a question, ma'am, aapse. Ji, puchhiye. Ma'am, यदि हम कोई एनसीईआरटी की बुक का कोई टॉपिक लेकर के यूट्यूब पे वीडियो बनाते हैं और वो टॉपिक हमारा मॉनिटराइज भी है, तो क्या वो दिक्कत करेगा उससे? सर, टॉपिक कभी भी वो नहीं होता, टॉपिक तो हमारे सेम ही रहेंगे, क्योंकि हम पढ़ा रहे हैं कि क्लास में तो ले सकते हैं. इमेज ली है हमने, किसी बुक्स की इमेज लेकर के उसमें दी हुई है, तो फिर क्या थोड़ा बहुत वो आप कर सकते हैं, क्योंकि reference content वो है.
क्योंकि हम उसे कहीं ना कहीं मॉडिफाई करते हैं, हमारा टेक्स्ट तो वही रहेगा, पढ़ाना तो हमें वही कंटेंट है, पर हाँ हम उसको बुक एज अ बुक फॉर्म कोई चेंज नहीं कर सकते। अगर फेसबुक में किसी पोएट ने अपनी कविता लिखी है और उस पर लोगों ने गाने गाए, तो क्या ये कॉपीराइट का इंफ्रिंजमेंट है? फेसबुक पे किसी ने कविता लिखी है जी, अगर उन्होंने कोई लाइसेंस नहीं दिया है, वो पब्लिक पोर्टल है, पर वहां पे भी फेसबुक का लाइसेंस अप्लाई होता है। अगर आप यूट्यूब जैसे है हमारे पास, यूट्यूब पे हम सब लोग बहुत कंटेंट डालते हैं, सभी डालते हैं यहाँ पे, यूट्यूब के अपने अलग लॉज है, आप यूट्यूब से डाउनलोड अलाउड नहीं है आपको, यूट्यूब से यू कैन नॉट डाउनलोड। तो पर फिर भी यूट्यूब के अंदर जब हम अपलोड करते हैं तो हमारे पास एक ऑप्शन होती है कि हम उसे एटलीस्ट क्रिएटिव कॉमन्स के अंडर अपलोड करेंगे, तो देर इज अ चांस दैट वी कैन रीयूज इट, बट अदरवाइज लीगली इट इज नॉट अलाउड। हेलो मैम। हाँ जी। अटेंडेंस में स्टेट का कोड लिखना है मैम? नहीं नहीं, सिर्फ अपना नाम लिखिए, क्योंकि अटेंडेंस शीट में आपका स्टेट का नाम अलग से हम देते हैं, पूछते हैं, बिल्कुल भी नहीं लिखना है। अटेंडेंस और रजिस्ट्रेशन फॉर्म में आपको स्टेट का कोड नहीं लिखना है, वो सिर्फ जूम मीटिंग के लिए, मैंने सुबह भी क्लियर किया था। ये अटेंडेंस वाला फॉर्म अभी आया ना मैम इसी सेशन में, इसके पहले इससे पहले रजिस्ट्रेशन आया था ना, वही उसी से आपके अटेंडेंस होगा। हर सेशन का अटेंडेंस अलग अलग होगी? नहीं, हम दिन में दो बार अटेंडेंस लेंगे, एक मॉर्निंग सेशन में बिफोर लंच और एक आफ्टर लंच, वो किसी भी वक्त सेशन के बीच में लेंगे, ताकि जो लोग सेशन में केवल वही लोग अटेंड करेंगे। मैम एक और पूछना था, लास्ट क्यों में प्रमाण पत्र तो देंगे ना सर? अगर आपकी अटेंडेंस हुई और आपने असाइनमेंट सबमिट किया, असाइनमेंट भी आप लोगों को दिए जाएंगे, अगर आप वो सब करेंगे तो आपको प्रमाण पत्र जरूर मिलेगा। स्कूल में जमा करना पड़ेगा ना मैम? हाँ हाँ सर, रिलीविंग ऑर्डर आपको अटेंडेंस के बेसिस पे मिलेगा और सर्टिफिकेट आपको असाइनमेंट के बेसिस पे मिलेगा। थैंक यू मैम। एक्सक्यूज मी मैम, फर्नांडिस सर पहले आप पूछ लीजिए, आप बहुत देर से ट्राई कर रहे हैं। मैम यू सेड दैट यू कैन डू अ साइटेशन, राइट? हेलो, इट इज जस्ट एक्सक्यूज मी मैम, मीनिंग I will just write the name of the person that this one has contributed to an image. Depends. How is the procedure? Sir, depends. You, when you are accessing a content from online, some portal, then there is a page link also and the website name also, along with that author's name. Sometimes the author give the complete citation also, that you have to paste this citation. So you have to use that. Excuse me. Okay. All right. Thank you very much. Yes, Arjun Pawarji. गुड इवनिंग मैम। मैम ये अभी आपने जो ये पूरा जो सेशन लिया ना, तो उसका जो आपने जो प्रेजेंटेशन किया था, क्या वो प्रेजेंटेशन मतलब शेयर हो सकता है क्या? सब कुछ होगा। आप सभी की इंफॉर्मेशन के लिए मैं बता दूं कि CIT की वेबसाइट पर हम एक पेज बना चुके हैं, उसके अंदर हर सेशन के लेक्चर वीडियो रिकॉर्डिंग जो हो रही है प्लस उसका प्रेजेंटेशन वहां पे शेयर किया जाएगा। पर अभी क्योंकि अभी तो रिकॉर्डिंग चल रही है, तो एक दो दिन हो सकता है लग जाए, क्योंकि अपलोडिंग और डाउनलोडिंग में समय लगता है। एक बार ये हो जाएगा तो आप लोग बाद में उसे एक्सेस कर सकते हैं, सब कुछ वहां मिलेगा आपको। जी हाँ मैडम। ठीक है सर, वो लिंक भी हम आपके साथ शेयर कर देंगे। मतलब एक दिक्कत है अभी कुछ को, एक दो थोड़ी बहुत चीजें छूट जाती है ना, तो उसके लिए रेफरेंस के लिए नहीं नहीं आपको पूरा मिलेगा सर। आप पूरा वहां पे आपको हम पेज का लिंक देंगे, उसमें आपको इवन आज हम एक रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, अगले अंग्रेजी में करेंगे, वो भी वहां डालेंगे, ताकि अंग्रेजी वालों को अंग्रेजी की मिले, हिंदी वालों को हिंदी की मिले। मैम अभी क्या सीखा है हम लोगों ने पता चलेगा? अभी असल में गया था, बड़ा अच्छा लगा, क्विज फिर से करा सकते हैं उसको? हाँ नहीं, हम क्विज करवाएंगे आपसे, हर सेशन में करवाएंगे, इसमें अभी नहीं है क्योंकि दो सेशन कम्बाइंड है। अभी मैं अनुरोध करूंगी